सो हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू एन अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियो। और आज के वीडियो में बात करेंगे कि जब हम अपने जॉइंट्स को मूव करते हैं तो उनमें से क्रैकिंग साउंड क्यों आती है। देखो, हमारे जो जॉइंट्स होते हैं इनके बीच में साइनोवियल फ्लूइड प्रेजेंट होता है जो जॉइंट्स की मूवमेंट में हेल्प करता है, और इसकी वजह से दो बोन्स जो होती हैं वो आपस में टकराती भी नहीं है। बहुत से लोगों को ये आदत होती है अपने जॉइंट्स को मूव करके क्रैकिंग साउंड्स निकालने की, स्पेशली अपने उंगलियों के जॉइंट्स को। देखो, जो साइनोवियल फ्लूइड हमारे जॉइंट्स में प्रेजेंट होता है इसके अंदर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस डिजोल्व होती है। जब हम अपने जॉइंट को मूव करते हैं तो ये गैसेस जो होती हैं साइनोवियल फ्लूइड से अनडिजोल्व होकर बाहर आ जाती हैं, क्योंकि साइनोवियल फ्लूइड में जो है लो प्रेशर ग्रेडियंट बन जाता है, जिसकी वजह से ये गैसेस बाहर आती हैं और ये बाहर आके आपस में मिल जाती हैं और ये मिलने से एक पॉपिंग साउंड प्रोड्यूस करती हैं। ये कोई डिजीज़ नहीं है, ये हर एक के जॉइंट्स में होती है, बट बार बार जॉइंट्स को क्रैक करने से हमारी जो ग्रिप होती है वो कमज़ोर हो सकती है, इसीलिए इसे हमें बार बार नहीं करना चाहिए। और दूसरा, ये साउंड सेम जॉइंट से एक टाइम पे सिर्फ एक ही बार आती है। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि गैसेस जो अनडिजोल्व होती हैं इनको फिर से साइनोवियल फ्लूइड में डिजोल्व होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो यार, आज के वीडियो में इतना ही, एंड आई होप इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक यू।